मित्रों नमस्कार। मैं वैद्य रत्नम संदीप पटेल, निरामय आयुर्वेदिक हॉस्पिटल, मेरे पूज्य गुरु वैद्य नरसिंह भाई पटेल का परम शिष्य। ट्रेडिशनल आयुर्वेदा, आज ट्रेडिशनल आयुर्वेदा में मैं मेरे गुरु जी के होम रेमेडीज बताना चाहता हूँ। मानो या ना मानो, बिलीव और नॉट, मेरे गुरु जी का एक सबसे प्रिय होम रेमेडीज वात पित्त और कफ वाले के लिए है। 1 कप सेकी हुई मेथी, 1 कप हल्दी और 5 चम्मच पिपरामूल यानी गंठोड़ा, वो वायु के लिए उत्तम है। उसी तरह से 1 कप सेकी हुई मेथी, 1 कप हल्दी, उसके अंदर 5 चम्मच सेका हुआ अजवाइन पित्त के लिए उत्तम है। और कफ के लिए, सांस के लिए, जुकाम के लिए 1 कप सेकी हुई मेथी, 1 कप हल्दी, 5 चम्मच ब्लैक पीपर, और जिसको प्रेशर की तकलीफ हो उसको ब्लैक पीपर की जगह पर लिंडी पीपर 5 चम्मच, उसमें से 1 चम्मच सुबह, 1 चम्मच शाम, ऊपर थोड़े से तुलसी के पत्ते खाने हैं। वात पित्त और कफ में ये मेरे गुरु जी का प्रयोग मैं हर पेशेंट में देता हूँ, प्रकृति के अनुसार, डिसीज के अनुसार। और दूसरा एक प्रयोग गैस के लिए मास्टर प्रयोग है, वो है 1 कप सेकी हुई सौंफ, 1 कप सेका हुआ अजवाइन, 1 कप सेका हुआ तिल। तीनों को अलग अलग भून लीजिए और उसके अंदर 50 नंग्स लौंग कच्चा डाल के पाउडर बना लीजिए। 2 चम्मच सुबह में, दोपहर में खाने के बाद, 2 चम्मच रात को खाने के बाद। कैसा भी गैस छूट जाता है, वायु का निष्कासन हो जाता है और गैस, फ्लैटुलेंस, अपचन कम हो जाता है। बिलीव और नॉट, मानो या ना मानो, दिस इज ट्रेडिशनल आयुर्वेदा, बट वैद्यकीय सलाह आवश्यक है। सब अपने वैद्यगण इसका उपयोग करें, लोगों को बेनिफिट दे और खुद का नाम रोशन करें, आयुर्वेद का नाम रोशन करें। धन्यवाद।